के बारन झोटाइलू ई मिलनसार बारन जाता भुलानू के रहे कालू बड़ा मुश्किल से खोजवैले बनी 3-4 गो आयल हो तो अरे 3-4 गो ना रहे 8 गो। तो हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग? उम्मीद करता हूँ बढ़िया होंगे। वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। तो गाइस, इससे पहले मैंने मनी विराज की टीम के ऊपर रील्स के रिएक्शन किए थे। जबरदस्त रील निकाल रहे कि भाई दिल खुश हो जा रहा है देख के। भाई मैं बता रहा हूँ, जबरदस्त रील, जबरदस्त इनकी कॉमेडीज वीडियोस। भाई मनी विराज भाई में पावर तो है भाई को मेरा सैल्यूट है भाई। आप बहुत जबरदस्त काम करते हो भाई। तो चलो अपने वीडियोस को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि भाई अब कौन सी रील लेके आया हूँ। अरे डाबर भाई काल बा ठीक बा। हाई के बारन झोटाइलू ई मिलनसार बारन। अच्छा घुल मिल के रहलन ना हो। अच्छा तो मिलजुल के रहत होइहन। अरे ऐसन बात नहीं खे। तो कैसन बात तो बा फिर हो? कैसन बात अरे इनकर नाम मिलन बा, ई हमर सार हवा। अच्छा चला मिलन हमर सार चला। मतलब अलग ही है भाई, अलग ही है भाई। शशि भाई तो अलग ही है। मिलनसार बड़न तो मतलब मिल के रहलन, नहीं तो मिला के रहलन। अरे नहीं यार, इनकर सार हवन, मिलनसार हवन। ये देखो, निकल जो साला हमरा घर में से। आज के बाद हमरा घर में टपिए मत। जो साला जाके केना मर जो। ठीक बा, हम जाता नहीं मर जाए। हाय काहे मर काय हो? काहे लेके वजह तो मरे हो? अच्छा तू ही बतावा, हमर जितना शक्ति रही उतने में पूर्ति करम। अब बतावा, ये औकात से ज्यादा मांग दी तो हम कहाँ से ले आके दे हम? जब तोरा गार में दम ना रहे तो काहे ला पैदा करे लइका के? हाय ए बो तोरा कथी लगता हूँ? चल हम किन दिलाऊ हेलीकॉप्टर। गया किंदे भाई, मनी विराज भाई किंदे। मर जातला जा मर हाँ जा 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 साली जा। मतलब ऐसे गांव में होता है भाई, सच में ऐसे होता है। मतलब कई कई घरों में ऐसे होता है ना कि बच्चे जिद करते हैं तो पड़ोस वाले आते हैं और बोलते हैं कि भाई ऐसे क्यों कर रहे हो अपने बच्चों के साथ, मतलब क्या है क्या नहीं, कुछ चाहिए तो बोलो हम दिला रहे। जब बच्चे जब मांग दे तो फिर हो जाता है वही कि भाई जा, इससे अच्छा 10 साल तुम मर ही जा। मतलब गजब वाले भाई, अलग ही लेवल का रील था भाई, मजा आ गया। जा बेटा मर जा। देखो ये भाई, ये देखो कहत रहनी ठेकेदार साहब जी रउआ मिस्त्री बढ़िया बनी, अच्छा काम कर ले, नामो गाम बा। लेकिन हम चाहता नहीं कि रउआ एगो ऐसा काम करी, हमारा ऐसा घर बना दी कि हमार खाली रूम यूनिक होके अबे सर। हम रउआ ला एगो चीज सोचले बानी। अच्छा कथी सोचले बानी? हमरा पता बा पहले से कि रउआ बड़ आदमी बानी, रउआ जान उनके खतरा बा। तो दुश्मन के पहले ही रउआ देख ली। ऐसे एगो हम ऐसा देवाल उठाए वो देवालवा के रउआ आर पार देख सकिले। आर पार ऊ के लेखा ठेकेदार साहब? जैसे हम का करम नु कि देवालवा बना के ओमे एगो लमहर छेद कर दे हम। लोमा दीवार उठा के लोमार छेद कर, छेद रचेतर देखिए भाई। अलग ही लेवल के भाई, अलग ही लेवल के पूरे। ये मतलब इनकी सोच देख रहे हो तुम, कंटेंट बनाया ना है तो भाई इनके जैसा। मतलब अब इसको टारगेट देने के लिए आ गए भाई, आर्यन को टारगेट देने के लिए आ गए ये लोग। टारगेट नहीं, टक्कर, सॉरी टक्कर देने के लिए। ये देखो बतावा, तू ना मिलता तो हम कैसे जीती? हैं? कितना मेहनत से तोरा के खोज के ले आई नहीं है। यही से नु सिखाई लेगी केहू कुछो पूछो तोरा अपना पापा के नाम बतावे के बा। हमर नाम रामेश्वर राय। का रमेश्वर भाई कथी पर आओ तोरा लइकावा के? अरे कालू से बउआ स्कूल जाता, भुलानू के रहे कालू बड़ा मुश्किल से खोजवैले बानी। हाय काय हो? बुर्बक बताबा काई? ना बुर्बक नहीं के, चालाक नु बा। अच्छा कुछ पूछ ली पूछला बबू तो कौन क्लास में पढ़लिस? रामेश्वर राय। अरे बकवा ऊ नहीं केनु पूछात? हाँ अच्छा छोड़, तोर उम्र कितना भेलौ? रामेश्वर राय। रामेश्वर राय। नाक मादर चोद रमेश्वर एक बात कर रटले बसाला कुछ पूछला। ए बुर्बक के मुंह आता हो दिलगावा कौन साला उम्र पूछता तो तू हमर नाम बतेबे का रे? भाई साहब अलग ही था भाई। मतलब कह रहा बच्चे को सिखा रहा है कि भाई देखा पापा के नाम क्यों पूछी तो रामेश्वर राय। तो बेचारा भाई बंटी भाई यार तू अलग है भाई, नेक्स्ट लेवल था भाई तेरा। मतलब अलग ही लेवल का रील था भाई ये तो। कह रहा रामेश्वर राय, उम्र क्या है तो रामेश्वर राय। ये देखो यार 3-4 गो आयल हो तो अरे 3-4 गोरा ना रहे, 8 गोरा रहे। 8 गोरा? हाँ सीधे कहता कि गाड़ी पर से उतरो। हाँ गाड़ी पर से उतर गए। ठीक कैला। गाड़ी मांगत रहे, गाड़ी दे देनी। तो ठीक कैला।
ठीक नु कलवा गाड़ी दे देनी ओकरा बाद 2 हाथ चला देलो हमरा। बाप रे बाप, तो तू ना मरला मर देता है क्या? मर ले बनी हमहू एक हाथ मर ले बनी, छोड़नी थोड़े हम। ठीक कइला भान चोदौ के। अच्छा पंचो तोरा ओरी से आलो ए हम जानिए कि तोरा ओरी से ना ना हमरा ओरी से नहीं एने। तो ओकरा के हम दूरा पर बोलैले बनी, कहनिया कि आओ दूरा पर फरियावे के बाद बोलावा माधर चोदवा के बिहान। हाँ भाई इस वीडियो में था क्या भाई, मतलब ये था कि भाई 2000 में बात कर रही है, तीसरा किसके तरफ से दोनों को नहीं पता है कि भाई ये सोच रहा है इसके तरफ है, ये सोच रहा है इसके तरफ है, पर पता चल रहा है ये तो किसी के तरफ नहीं है। ब्लॉक मैच मतलब अलग ही है भाई हमारा क्या रील था यार, मजा आ गया। मतलब तुम समझ रहे हो ना भाई, क्या था भाई, गजब था भाई, मजा आ गया। ये देखो अब बहुत बढ़िया लागल, बहुत अच्छा। अहो भुटेली भाई, है ना का कह ना। सुनिए का तो तू जेल में रह। हाँ जेल में चल के रहनी है। कौना जुर्म में? अरे एक दिन बहुत तेज बाइक चलावत रही, अब पुलिस हमरा पीछे पड़ गई। अच्छा अब देखनी कि पकड़ा जाए, क्लच दबनी है, 4 नंबर गियर लगा के 14 फीट के दीवार सीधे छरपा के ऊपर चल गई। अरे तब तो तू बच गेल होगा। तुहे तो गलती कर देनी भैया। गलती कैसे? 14 फीट जौन देवालवा छरपैनी नु ऊपर जेल रहे साला। आ सीधे अब सजा काट के 2 साल बाद बाहर निकलनी है। अच्छा तो भाई गजब ही मतलब कॉमेडी था भाई, मजा आ गया भाई। आप ऐसे ऐसे वीडियोस के लिए भाई चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और बेल आइकन बटन को प्रेस जरूर कर लेना, ताकि ऐसे मजेदार वीडियोस की नोटिफिकेशन पहले मिले। तो होती है एक और नई वीडियो के साथ मुलाकात। थैंक्स फॉर वॉचिंग एंड बाय।